हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ होममेड रेमेडी, जिससे आपको सर्दी जुकाम खांसी में तुरंत आराम मिल सकता है। इसको बनाने के लिए हमारी क्या इंग्रेडिएंट है उसको देख लेते हैं। होम रेमेडी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक छोटी दालचीनी, एक इलायची, 2 लौंग, 4 काली मिर्च। ये मैंने तुलसी का पत्ता लिया है, इसको अच्छी तरह से धुल लिया है। एक छोटा टुकड़ा अदरक। इसकी हम चाय बनाएंगे तो पैन में डालेंगे 1 गिलास पानी और गैस को ऑन कर देंगे। हम पानी को हम बॉयल होने देते हैं। ये जो हमने इंग्रेडिएंट लिया है इसको हम कूट लेंगे। हमने खल लिया है, उसमें डालेंगे तुलसी का पत्ता, लौंग और काली मिर्च, तुलसी और दालचीनी, अदरक। अब हम इसको कूट के डालेंगे। ये देखिए, इसको मैंने कूट लिया है। इस तरह से कूट के डालने से इसका अर्क बहुत अच्छा आएगा। अब हम इसको डाल देंगे और बॉयल होने देंगे। ये बॉयल हो रहा है तो 5 मिनट तक हमें इसे बॉयल होने देना है, जिससे अच्छा अर्क इसमें आ जाए। इसको उबलते हुए 2 से 3 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे 1 पिंच नमक। नमक आप ज़रूर डालिए। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच चीनी। इसको हम इसी तरह से पूरा 5 मिनट होने तक इसको बॉयल होने देंगे। जब भी आपको खांसी सर्दी जुकाम हो, आप इस तरह की चाय बनाइए और 2 से 3 बार पीजिए, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। इस तरह की चाय को आप पूरी सर्दी में बना के पीजिए, आपको खांसी सर्दी और जुकाम बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर आपको एलर्जी है, बार बार छींक आती है, तो आप इस तरह की चाय ज़रूर बना कर पिए। इसको टोटल 5 मिनट तक हमने उबाल दिया है। जो हमने सारे मसाले इसमें डाले हुए हैं उसका अर्क अच्छी तरह से आ गया है। अब हम इसे छान लूँगी मैं। एक कप मैंने छान लिया है और जो हमारी ये चाय बच गई है उसको कवर करके रख देंगे और जब भी पीना होगा तो गर्म करके पी लेंगे। हमारी होम रेमेडी तैयार है, तो आप इसे सर्दी खांसी होने पर बनाएं, बहुत ही लाभदायक होगा। दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपको फ़ायदा मिला या नहीं तो अपना फीडबैक दीजिए। इस तरह की चाय को आप बहुत जल्दी बना के पी सकते हैं, और आप चाय पत्ती वाली चाय को छोड़ दीजिए और इस तरह की चाय पीजिए पूरी सर्दी भर, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। सर्दी खांसी होने पे आप दूध की चाय को अवॉइड कीजिए और इस तरह की चाय बनाकर पीजिए, आपको फ़ायदा मिलेगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।